أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال الله تعالى في القرآن المجيد يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا محترم بزرگان دین میرے عزیز نوجوان ساتھیو دوستو اور پردے میں بیٹھی مائیں بہنیں اسلامی خواتین اللہ رب العالمین کا بے انتہا شکر اور فضل ہے ہمارے اوپر کہ اس نے ہمیں یہ ماہ مبارک عطا کیا اور اس کی مبارک گھڑیوں میں اللہ تعالی ہم سب کو بیٹھنے کی توفیق دیا جمعہ کا دن ویسے ہی باعزت اور بہترین دن ہوتا ہے اس کے اندر اللہ رب العالمین کئی فضیلتیں رکھا ہے ایک ایسی گھڑی اللہ تعالیٰ نے رکھی ہے جس میں اللہ تعالیٰ ضرور دعا کو قبول کرتا ہے جس میں علماء تین اقوال بتاتے ہیں پہلا قول یہ کہ جمعہ کے دن میں کوئی سا بھی ایک وقت ایسا وقت ہے وہ معلوم نہیں ہے مگر اللہ قبول کرتا ہے اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جمعہ کے دن زیادہ دعائیں کرتے رہے اور ایک قول یہ ہے کہ خطیب کے منبر پہ چڑھنے سے لے کر منبر سے اترنے کے بیچ میں جو بھی دعا کی جائے وہ اللہ قبول کرتا ہے اسی لیے جمعہ کے خطبے میں سننا ہے سونا نہیں ہے جب بھی خطیب کچھ دعا یا کلمات بیچ میں بولے تو آمین بولنا اور تیسرا قول یہ یا تیسری جو ریزن بتاتے ہیں علماء تیسری توجیہ پیش کرتے ہیں وہ کیا ہے عصر سے لے کر مغرب تک عصر سے لے کر مغرب کے بیچ میں جو بھی دعا کی جائے وہ اللہ تعالیٰ قبول کرتا ہے ویسے اللہ سبھی کے دعاؤں کو قبول کرتا ہے مگر جمعہ کا دن اللہ تعالیٰ نے ایک بہترین آفر اللہ عطا کیا ایک بہترین انعام اللہ عطا کیا اور جمعہ کا خطبے کا جو وقت ہے وہ بھی بہت ہی قیمتی ہے جیسا کہ ہم اس سے پہلے بھی سنے کہ کسی کو اشارتاً بیٹھو بول کے بولنا بھی گناہ ہے نہیں بولنا ہے یعنی چپ چاپ اپنے آپ کو خطبے کے باتوں کے اندر غور سے سننا غور سے لگانا ہے اپنے آپ کو تو میرے دینی بھائیو خطبہ شروع کرنے سے پہلے میں اللہ سے دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ ہم تمام لوگوں کو جو بھی باتیں ہم سننے جا رہے ہیں قرآن اور حدیث کی روشنی میں عمل کی توفیق اللہ سب کو نوازے آمین آج جو موضوع میں نے چنا اور اختیار کیا ہے وہ کیا بولے تو نشے والی چیزیں سماج اور معاشرے کو کیسے نقصان پہنچاتے ہیں نشہ
इंसान का नशा मुख्तलिफ है, अलग अलग चीज़ें हैं नशे के अंदर। कोई दोस्ती के नशे में है, कोई लड़की के नशे में है, हमारे नौजवान ख़ास तौर से मोबाइल के नशे में हैं। नौजवानों की टॉपिक आई बोले तो मोबाइल आना ज़रूरी है, नहीं इतना बिजी हो गया। सिगरेट का नशा है, बीड़ी का नशा है, शराब है, बीर है, विक्सी है, न जाने कैसे कैसे चीज़ें हैं, जुआबाजी है, सट्टाबाजी है, गेम्स है, खेलकूद में पैसे लगाना है, इसे सट्टा बोलते हैं, जुआ भी बोलते हैं। ये सारी चीज़ें जो मैंने कुरान मजीद की एक आयत पढ़ी है सूरतुन निसा की, अल्लाह ताला फरमाते हैं या अय्युहल्लज़ीन आमनू इन्नमल खम्रु वल मैसिरु वल अंसाब वल अजसामु रिजसुम मिन अमली शैतान फजतनिबूहु लअल्लकुम तुफ्लिहून। यानी इस आयत में अल्लाह ताला पूरे बातें ला के रख दिया। देखो कुरान कितना अजीम है, कितना अजीम कलाम है अल्लाह का, छोटी बात मगर उसके अंदर जामे, यानी बहुत बातें उसके अंदर रहते हैं। एक ही जुमला कौल एक ही रहता है, एक लाइन के अंदर पूरी बात रह जाती, पूरी जिंदगी की कामयाबी उसी अंदर उसी के अंदर रह जाती है। देखो अब अल्लाह फरमा रहे हैं इस आयत में, अरे लोगों हमने तुम्हारे ऊपर शराब को हराम कर दिया और जुआबाजी को भी और अजसाम ये बुतों की पूजा पाठ ये भी हमने हराम कर दिया, और ये जो शैतान के काम हैं ये तमाम चीज़ें जिससे तुम बचो। अल्लाह फरमा रहा कई को बचना है, लअल्लकुम तुफ्लिहून ताकि तुम कामयाब हो जाओ। देखो कामयाबी इंसान के लिए कामयाब होने के लिए बहुत आसान है, बहुत आसान है, इसके ऊपर अमल करना रास्ता आसान है, रास्ता जो बताया जा रहा है वो बड़ा आसान है। कदम रखते ना हम लोग, ये कदम हमारे बड़े मुश्किल लग रहे हैं, हमारे को बड़े वजन लग रहे हैं हमारे को। और आगे अल्लाह फरमा रहे हैं इन्नमा युरीदु शैतान अन युकिया बैनकुम अलअदावतु वल बगदाउ फिल खम्र वल मैसिर व यसुद्दकुम अन ज़िक्रिल्लाहि व अनिस सला फहल अंतुम मुंतहून। अल्लाह फरमाता है कि शैतान यही चाहता है, शैतान का इरादा यह है कि वो शराब से, जुआबाजी से और बुतों की पूजा पाठ से और अपने कामों से, अपने जालबाजी से जाल बिछा कर वो यही चाहता है कि तुम अल्लाह को याद ना करो, अल्लाह को भूल जाओ। और अल्लाह फरमा रहे फहल अंतुम मुंतहून, तो तुम्हें बचते नहीं बचते, अल्लाह सवाल कर रहा बचो इन कामों से, बोल के अल्लाह ताला तंबीह कर रहा, आगाह कर रहा मेरे भाई। तो ये जितने भी चीजें हैं तमाम सबके लिए, मर्द हो ख्वातीन हो सबके लिए भी ये तमाम चीजें हराम हैं, शराब यानी नशे वाली चीजें। खास तौर से शराब को उम्मुल खबाइस अल्लाह फरमाता है कुरान में, कुरान मजीद में सवाल किया गया यसअलूनका अनिल खम्र वल मैसिर, यानी ऐ नबी आपसे लोग सवाल कर रहे हैं शराब के बारे में, इस अलूनका अनिल खम्र वल मैसिर कुल फीहिमा इथ्मुन कबीर व मनाफिउ लिन्नास व इथ्मुहुमा अकबर मिन नफ़ईहिमा व यसअलूनका माज़ा युन्फिकून कुल अल-अफ कज़ालिका युबय्यिनुल्लाहु लकुम अल-आयात लअल्लकुम ततफक्करून। यानी शराब के बारे में लोग पूछते हैं, शराब और जुआबाजी के बारे में, कि ये तो फ़ायदा है ना, इसमें फ़ायदा है, मगर अल्लाह ने कहा व इथ्मुहुमा अकबर, फायदा थोड़ा है मगर नुकसान बड़ा खतरनाक है, बड़ा डेंजर है नुकसान। छोटे फायदे और नुकसान ज्यादा हो वो जर्रा भी नहीं पीना, जर्रा बोलते नहीं लोग, जर्रा थोड़ा पिया में, थोड़ा हो ज्यादा हो हराम हराम है। एक लुकमा भी, लुकमा बोल रहा हूं खतरा, एक ड्रॉप, एक ड्रॉप भी अगर पेट के अंदर चला गया शराब का, तो हदीस आती है शराब अगर आदमी पी लिया तो उसके 40 दिन की नमाजें गारत हो जाती है, 40 दिन अल्लाह कबूल ही नहीं करता इबादतों को। तौबा करा भी, देखो अल्लाह रब्बुल आलमीन कितना मेहरबान है हमारे ऊपर। शराब पीने के बाद अकल आई, शराब पीने के बाद अकल नहीं आती, अकल जाती। हजरत उमर रज़ी अल्लाह की हदीस है, वो बताते हैं वल खम्रु मा खामर अल अक्ल, खम्र यानी शराब या नशे वाली चीजें, शराब को खास नहीं किया गया खम्र बोले तो, शराब या नशे वाली चीजें तमाम को खम्र कहा जाता है अरबी में। तो जो भी नशे वाली चीज है जैसे सिगरेट है, दम मारना, तंबाकू है या ड्रग्स लेना है, सो जितनी भी चीजें हैं तमाम चीजें, ये सब चीजें आदमी कोई भी चीज इस्तेमाल करता है तो इसको खम्र कहा गया। ये खम्र इस इंसान को क्या करता है, अकल को भी घटा देता है, अकल को भी मार देता है।
तो अकल उसकी मुर्दा हो जाती है शराब नशे की वजह से। बाद में पीने के बाद उतर जाने के बाद समझ आई, अकल आई, तो अल्लाह से तौबा कर लिया, अल्लाह एक बार माफ करता है। दूसरी बार सेम हुआ, पी लिया, बाद में खत्म हो जाने के बाद फिर तौबा किया, अल्लाह माफ करता है। अगर मुसलमानों की हुकूमत है बोले तो मुसलमानों की हुकूमत जहां भी रहती उन लोगों के हाकिमों को यह हुक्म दिया जाता है कि बाकायदा कोड़े बरसाए, कोड़े मारे, 40 कोड़े। अबू बकर सिद्दीक 40 कोड़े मारते थे शराबी को, नशे में आया तो 40 कोड़े पड़ते थे उसे। उमर रजी अल्लाह 80 कोड़े मारते थे। अली रजी अल्लाह दोनों के ऊपर अमल करते थे, कौन तो कमजोर है तो 40, ज्यादा पीता है उन्हें छोड़ता नहीं तो उसे 80 पड़ते थे। तीन बार ऐसा हुआ, चौथी मर्तबा भी अगर पी लिया आदमी तो चौथी मर्तबा भी पीने की वजह से अल्लाह ताला उससे नाराज हो जाते हैं, और उसे नाराज होने के साथ साथ तीनतुल खबाल हदीस में आता है, तीनतुल खबाल उसको पिलाया जाएगा। तीनतुल खबाल बोले तो जहन्नमियों का पीप, जहन्नमियों के जिस्म से रसने वाला, उनके उनको मार मार के उनको सजाएं दी जाने के बाद उनके जिस्म से लहू और पीप जो निकलता है उसको तीनतुल खबाल बोलते हैं। एक शराबी को अल्लाह ताला ऐसे सजा देता है। तो मेरे भाइयों, ये जो शराब है जिसके बारे में कई हदीसें, जैसा कि एक हदीस मैंने आपके सामने पढ़ी कि उसे सजा दे पहले, या नहीं बोले तो उसको अल्लाह ताला माफ करे, फिर दोबारा, फिर तीसरी बार, फिर चौथी बार भी अगर पिए तो एक और हदीस में आता है उसकी सजा यह है कि उसको कत्ल कर दिया जाए, मुसलमानों की हुकूमत अगर है तो। इसी तरह एक और हदीस है सही मुस्लिम की, वला यशरबुल खम्र हीन यशरबुहा व हुवा मुमिन, यानी कोई आदमी शराब नशे की हालत में अगर है, शराब पी रहा है या ड्रग्स ले रहा है, तो नशे की हालत में अगर वो है, जब वो नशे में है तो वो मोमिन नहीं रहता, उसके पास से ईमान भी उसका जाहिल हो जाता है, ईमान भी उसका खत्म हो जाता है। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान मजीद के अंदर बताते हैं अल्लाह ताला वयहिल्लु लहुमुत तय्यिबात वयहर्रिमु अलैहिमुल खबाइस, यानी जितने भी पाकीजा चीजें हैं वो अल्लाह ने हलाल किया, और जितने भी बुरी चीजें हैं जिसको खबीस कहते हैं, गंदा, खबीस बोले तो गंदा, गंदी चीजें जितने भी हैं तमाम को अल्लाह ने हराम कर दिया। एक सहाबी थे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आके सवाल करते हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी बतौर इलाज, जी बतौर इलाज अगर जायज होता क्या, इलाज करना है आदमी को तो जायज होता क्या, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तो वो उसके अंदर तो बीमारी है, दवा नहीं है, वो तो दा है, दाउन बोले तो बीमारी, उसके अंदर दवा है ही नहीं, इलाज है ही नहीं उसके अंदर, वो तो बीमारी है। लोग ये बोलते नहीं, जब ज्यादा टेंशन में प्रेशर ज्यादा पड़ गया, कुछ ज्यादा दिमाग खराब हो गया तो बाटल उठाता हमारा नौजवान, उठा के बोलता हाँ ये इसका इलाज है। शर्म की बात है, इसका इलाज नहीं, वो उसको बीमार करने वाली चीज है, उसको और ज्यादा बीमारी में मुब्तला करने वाली चीज है। ऐसी वैसी बीमारी नहीं मेरे भाइयों, जितने भी शराब की वजह से या नशे की वजह से जो बीमारियां आई, आप डॉक्टरों से राबता करो, डॉक्टरों से मालूम करो कैसे कैसे बीमारियां इंसान को आई। दूर जाने की जरूरत नहीं, अस्पताल जाकर डॉक्टर से कंसल्ट करने के बजाय वो पैक है, नहीं पैक के ऊपर एक लिखा रहता है, शराब के पैकेट के ऊपर इतना बड़ा फोटो रहता है उसको देख सकता नहीं एक सादा सीधा, सादा सीधा आदमी उसे देख भी नहीं सकता, उसको देखे तो खैर है जैसा रहता, वो हालत की फोटो रहती, फिर भी हमारा एक एक नौजवान, एक मुसलमान, एक आम आदमी भी सही उसको लेके उसको लत लगा लेता है, उसको लेके उसको मजा उड़ाने के लिए इस्तेमाल करता है, हालांकि वो थोड़ी देर तुम्हारे को दिखेगा मजा, मगर जिंदगी भर सजा वाली बन जाएगा, जिंदगी भर सजा में मुब्तला करेगा तुम्हें। तो इसीलिए मेरे भाइयों, ये जिस जिसको भी है तो उससे दूर रहे, छोड़ दें अभी के अभी, तय कर लें इसी रमजान, रमजान तरबियत करने के लिए आया तो बड़ी तरबियत ये होगी हमारी कि कोई भी अगर हमारा मुसलमान भाई इसमें मुब्तला है या कोई भी हो, इंसान होने के नाते, इंसानियत होने के नाते हम बताएं ये बुरी बीमारी है, ये बहुत खराब बीमारी है,
ये इंसान को अंदर से अंदर खा जाती, उम्र घटा देती है, दिल की बीमारियों में मुब्तला करती है, ये मैदे को जख्म बना देती है, फेफड़ों को फुला देती है, सूजन बना देती है, उम्र कम हो जाती, वक्त से पहले बूढ़े हो जाते हैं और कई कई दर्दें पैदा हो जाती हैं और न जाने कैसी कैसी बीमारियां, अजीब अजीब बीमारियों में इंसान मुब्तला हो जाता है। सबसे बड़ी बीमारी ये कि वो जब नशे की हालत में है तो उसे क्या बोल रहा है, क्या कर रहा है, वो खुद समझ में नहीं आता और इंसान अपने अकल को खो देता है, दुनिया को भूल जाता है और नशे में जिंदा लाश के जैसा पड़ा रहता है। और कैसी कैसी बीमारियों में इंसान मुब्तला हो जा रहा है कि कई औरतों की इज्जत को पामाल करने के लिए चला जाता है, बदकारी कर लेता है, जिना कर लेता है और गलत कामों के मुलव्विस हो जाता है, कामों के अंदर ना बेटी ना बहन ना माँ कोई तमीज किए बगैर उनके साथ भी बदकारी करने के लिए तैयार हो जाए। ऐसे ऐसे वाकियात मेरे भाई, सुनन इब्ने माजा की एक हदीस है कि पिछलों में एक आदमी था, पुराने लोगों में एक आदमी था, वो बड़ा आबिद, बड़ा इबादत गुजार, बड़ा अच्छा नेक दिल था, मगर उसको एक मर्तबा जाल में फंसाया गया। एक औरत उसको बड़े धोखे के साथ उसे बुलाती है और बुलाने के बाद उसके सामने तीन ऑप्शन रखती है, या तो बदकारी कर ले, या नहीं तो बच्चे को कत्ल कर, या नहीं बोले तो शराब पी। तो शराब को हल्का समझता है, नशे वाली चीज हल्का समझता है, उस हल्के पन की वजह से वो बच्चे को भी कत्ल करता है और बदकारी भी कर लेता है। अब उसको ये दो काम बहुत आसान मामूली लगते हैं, एक घूट पी लेंगे क्या हुआ, ये सोच के वो आगे बढ़ा, मगर बड़े बड़े काम भी वो, बड़े बड़े गुनाह भी वो कर बैठा। मेरे भाइयों, ये हमारी इबादतें जो हैं कितनी पाकीजा है मालूम है, हजरत अबू सईद खुदरी रजी अल्लाह रिवायत करते हैं, एक रोजे का सवाब 70,000 साल जहन्नम से अल्लाह दूर करता है। याद रखो इस बात को, मैं अब क्यों बोल रहा हूं, टॉपिक मेरा नशे का है, नशे वाली चीजों से नुकसान पहुंचाने का है, तो इस्लाम की जो खूबी है वो मैं बताना चाह रहा हूं, इस्लाम की जो पाकीजगी है वो मैं बताना चाह रहा हूं। जहन्नम बड़ी खतरनाक चीज है, जहन्नम गंदे लोगों के लिए और बुरे लोगों के लिए, काफिरों के लिए, मुशरिकों के लिए अल्लाह तैयार कर रखा, तो ऐसी जहन्नम से वो आदमी, वो पाकबाज अपनी ख्वाहिशों को कत्ल करता है, अपने दिल के अरमानों को दफन करता है और अल्लाह के लिए पाकीजा हो जाता है। मोबाइल क्या उठाया, थोड़ी देर के लिए नंगी तस्वीर आएगी, नीम बरहना औरत नाचती हुई दिखेगी, उसका रोजा उसे देखने की वजह से खतरे में पड़ सकता है, ये सोच के वो छोड़ देता है, वो पटक देता है या बाजू रख देता है और देखता नहीं। रास्ते में चलता है, गाड़ी में कोई औरत, अगर अजनबी औरत के ऊपर निगाह भी पड़ गई, अचानक पड़ गई, तो फेर देता है, फिर दोबारा गाड़ी निगाह नहीं डालता, फिर दोबारा देखता नहीं कि कौन है, कैसी है, क्या शक्ल सूरत है, क्या खूबसूरती है, क्या भंड सवर के आई, कौन सी गाड़ी है, कौन से कपड़े पहनी, ये कोई सोच दिल में नहीं लाता। ये पाकीजगी है मेरे भाइयों, ये रोजा है असल में। ऐसा रोजा रखने की वजह से मेरी और आपकी उम्र का अंदाजा अगर करें, 100 साल भी हिसाब लगा लो, अल्लाह किसी किसी को देता है 100 साल। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मेरी उम्मत की उम्र है 60 और 70 साल के बीच में, 60 और 70 साल के बीच में सबकी आम उम्र है, ये किसी को अल्लाह दिया तो 100 साल, किसी को अल्लाह नवाजा तो 100 साल, अगर 100 साल भी लगा ली, जरा गिनती करो मेरे भाइयों, 70,000 साल कहां, एक रोजे का सवाब अल्लाह इतना दे तुम बोल रहा। अभी अभी सोचो, जरा दिमाग को ठंडे दिल से सोचो, पाकीजा चीज के ऊपर अमल करने से कैसे अल्लाह नवाजता है, कैसे इनाम देता है, थोड़ी देर की लज्जत हासिल करने के वास्ते, थोड़ी देर के मजे के लिए फोन उठाया, किसी औरत से, अजनबी औरत से चैटिंग में बैठ गए, लत लग गई औरत की, नशा लग गया औरत का, शराब पीने के लिए आदि हो गया, शराब के लिए दोस्तों बुला रहे, पार्टी के लिए जा रहा है, नमाज का टाइम हो रहा है तो दिल में ख्याल आ रहा है नमाज पढ़ेंगे बोलकर, मगर यहाँ दोस्तों की पार्टी ऐसी है कि छोड़ने जैसी नहीं है, तो शर्माता है वहां पे, मैं नमाज को जाना है बोलने के लिए, हमारा मुसलमान शर्माता है कि मैं नमाज को जाना है, मुझे नमाज का वक्त है, ये बोलने से वो कतराता है। अल्लाह अकबर मेरे भाइयों, ये जो गुनाह है इतना इंसान को डुबो देते हैं, इतना इंसान को नशा में मुब्तला करती हैं कि उसे होश भी नहीं रहता, अल्लाह अकबर की निदा भी आ जाए, अल्लाह अकबर के ऊपर नमाज की अदायगी का वक्त भी आ जाए, उसे होश नहीं रहता।
होश मर जाता है उसका, इंसान इस कदर बीमार हो जाता है। और देखो अखबार में एक खबर मैंने पढ़ी, बड़ी अजीब लगी। शराब का नशा ऐसे इंसान को मुब्तला करता है कि वो खुद बाद में होश के नाखून ले बैठता है कि दोस्तों के साथ पार्टी हुई, शराब में मुब्तला हुई, एक औरत को लाया गया, उसके साथ बदकारी हुई और बहुत बहुत बुरा सलूक उसके साथ हुआ, घर गया, नशे में था, उसके बाद नशा उतर जाने के बाद दूसरे दिन आंख खोला तो उसकी अपनी बहन है। ऐसे ऐसे वाकियात मेरे भाइयों दुनिया के अंदर हुए और दुनिया के अंदर हम अपनी आंखों से खुद देखते हैं। ऐसी खबरें इंसान को होश उड़ा देते हैं, यानी इंसान बैठ के जरा इन खबरों के ऊपर जरा जायजा भी ले तो इसका इसका धूल या बल्कि इसका एक खतरा भी लेने से कतराएगा इंसान। इतनी बुरी चीज है शराब, इतनी खतरनाक चीजें हैं नशे वाली चीजें। ये नशे वाली जितने भी चीजें हैं इन तमाम चीजों को इस्लाम ने बैन करवा दिया। मैं और आप क्या हम मुसलमान हैं? जानते नहीं, बहुत कम जानते हैं इस्लाम, जानते भी हैं तो अमल बहुत कम करते हैं मेरे भाइयों। हमारी बड़ी कमजोरी और खामी यही रह गई। गैर मुस्लिम भी इस बात की गवाही देते हैं, गैर मुस्लिम भी इस बात की गवाही देते हैं कि इस्लाम के अंदर जो पाबंदी है शराब के ऊपर, उसके ऊपर सुभान अल्लाह इस्लामी हुकूमतों को देखो कि वहां कैसे पाक बाज लोग रहते हैं, कैसे वहां कत्ल गारत गिरी कम होती है, इज्जतों के ऊपर पामाली कम होती है, यानी जिनाकारी बदकारी ये सब लूट मार ये सब कम होते हैं, इसलिए कि वहां शराब को बैन किया गया, इसलिए कि वहां शराब नहीं रखा गया। शराब जहां है वहां उम्मुल खबाइस जब जन्म लेगी, उम्मुल खबाइस पैदा होगी तो सब सब गुनाह भी पैदा हो जाएंगे, पूरे गुनाह पैदा हो जाएंगे। ये गुनाह बगावतें ये अदावतें इंसानों को मार देंगी, इंसानों को खत्म कर देंगी। इसीलिए मेरे भाइयों शराब के सिलसिले में खास तौर से हदीस आती है कि उसके बनाने वाले बनवाने वाले पीने वाले पिलाने वाले लेकर आने वाले लेकर देकर भेजने वाले और उसके साथ बैठकर पीने वाले तमाम के ऊपर अल्लाह अल्लाह के नबी लानत भेजते हैं, अल्लाह उसके रसूल लानत भेजते हैं, यानी ऐसे तमाम लोगों के ऊपर लानत है। तो ये नशे वाली जितनी भी चीजें हैं इंसान को मेरे भाइयों खत्म कर देती हैं और फोकल कर देती हैं, उसके ईमान को सत्यानाश कर देती। ये जितनी भी बातें हम सुन रहे हैं शराब और नशे के सिलसिले में, नशा जो भी हो, ड्रग्स हो या सिगरेट हो, बीड़ी हो, तमाम जो नशे में मुतला करने वाली चीजें, ये आज मैं इसलिए लिया है टॉपिक, ये भी हम गौर से जरा सुने जरा बातें थोड़ी इंशाल्लाह। ये लेने का मकसद मेरा ये कि खास तौर से मुसलमानों का जो इलाका है एरिया है वहां पे ये चीजों को दाखिल करवाया जा रहा है बड़ी चालबाजी के साथ, बड़े प्लानिंग के साथ, दुश्मनों को बहुत अच्छा गुला मुला के मीठे अंदाज से दोस्त जिगरी दोस्त की शक्ल में दाखिल करवाया जाता है। वो मुसलमानों के नौजवानों को पहले टारगेट करता है, दोस्ती कर लेता है, या नौजवान लड़कियों को दोस्ती कर लेता है, नौजवान लड़कियों के बीच में वो बहुत दिल का खुला रहता है। कभी बस में गए टिकट अपने आप से देता है, हाँ मैं दे दिया, बुरखे वाली लड़की टारगेट को करता है बाकायदा, टारगेट करके बाकायदा वो उसको खींचने की कोशिश करता है। कभी टिकट दिया, कभी कुछ खाने की चीज मंगवाया, कभी पिज्जा ऑर्डर करा उसके लिए, ऐसी चीजें जो इंसान को घुला देती, इंसान को जरा नरम कर देती, उसकी तरफ माइल कर देती, उसकी मोहब्बत को मोल लेती, ऐसी चीजों को वो दाखिल करता है। उसके बाद बड़ा टारगेट उसका जाहिर होता है। आप खुद देखे रहेंगे कितने ऐसे मुसलमान पिछले महीने के अंदर 14 फरवरी वो वही वो बोलकर एक बहुत बड़ा होटल दिल्ली के अंदर 120 जोड़े जिसमें थे 120 जोड़े कपल्स 120 कपल्स जहां थे 80 ऐसे जोड़े ऐसे कपल्स हैं जो गैर मुस्लिम है, बुरखे वाली औरत है, वो भी पूरा बुरखा उतार के बाकायदा उस होटल के अंदर नाच रही शराब पी रही। देखो टारगेट ये दुश्मन कर रहा है, ये शैतान की बड़ी चाल है। दुश्मन यहूद और नसारा हमारे ऊपर जो पहले से आंख रखे हुए हैं, हसद की निगाह रखे हुए हैं, ये हमें कूटना चाह रहे हैं, फुसलाना चाह रहे हैं, हमें बहकाना चाह रहे हैं, हमें गुमराह करना चाह रहे हैं। सबसे बड़ी दौलत जो इस्लाम है उसको मिटाना चाह रहे हैं हमारे दिलों से, हमारे दिलों से निकालना चाह रहे हैं मेरे भाई। ये इतनी बड़ी दौलत है, चाइना की एक काहिना एक बड़ी जादूगरनी वो बोलती है कि हम किसी किसी के ऊपर भी जादू कर सकते, हर एक आदमी के ऊपर जादू हम कर लेते सिवाय एक मुसलमान के,
एक मुसलमान के हम सबके ऊपर जादू करते हैं। मुसलमान के ऊपर जादू हमारा नहीं चलता है। क्यों नहीं चलता है? इसलिए कि उसके पीछे एक ऐसी गैबी ताकत है, उस ताकत का हम सामना नहीं कर पा रहे, उससे हम टक्कर नहीं ले सक रहे। ये गैबी ताकत मेरे भाइयों रब्बे जुल जलाल की है। अल्लाह से हमारा रिश्ता जो मजबूत है, जितना मजबूत रहेगा उतनी गुनाह, उतनी दुश्मनियां, उतने नफरतें सब दूर भागेंगी। रिश्ता ये कमजोर होगा ना, रिश्ता ये कमजोर होगा तो हम खुद दावत दे रहे हैं शैतानों को, हम खुद दावत दे रहे हैं जादू को, काहिना को, हम खुद दावत दे रहे हैं ये बेबरकती को, नहुसतों को। मेरे भाइयों हम बहुत सारी बातें करते हैं, नहुसत नहीं आना बल्कि हजार हजार रुपये खर्च करता है, लाखों के रुपये भी खर्च करता है, और खुद अपने अंदर जो दिल में बैठी नहुसत उसको नहीं भगाता। वो जो चश्मा लगा के बैठा है, वो जो अदावत का, दुश्मनी का, नफरत का, या जो भी अपना जहन लेके बैठा है, उसी तरह वो सब सामने आने वाली चीजें नजर आएंगी। तो ये जो रिश्ता है इस्लाम का, ये कमजोर हमारा ना होने पाए, हम इसके ऊपर गौर करें मेरे भाई। हमारे मुसलमानों की भलाई और बहबूदी के लिए कुछ काम करें, यानी ऐसे काम हम करें कि खुद हम अपने बच्चों की तरबियत अपने आप करें, या नहीं बोले तो ऐसे उनको कोर्स के, इस्लामिक कोर्स के, जहां बड़े बड़े मदारिस हों या कॉलेजेस हों, वहां उनको ले जाकर तरबियत करें। हम खुद पहले सुधारें अपने दिलों को, हम खुद सुधारें अपने अकलों को पहले। हमारी ये नौजवान नस्ल कहां जा रही, हमारे नौजवान बच्चे और बच्चियां ये कहां पढ़ने के लिए जा रहे हैं? ये जाते भी हैं तो किसके पास इल्म हासिल कर रहे हैं, किसके पास नॉलेज हासिल कर रहे हैं? ये सीखते भी हैं तो कितना वो सीख रहे हैं, और दोस्तियां उनके क्या हैं, उनके उनके पास रहने वाली चीजें क्या हैं, इसके ऊपर हमारा बाकायदा फोकस होना मेरे भाई। मैं दुश्मन मन को फोकस करो बोल रहा नहीं, तरबियत आपकी जिम्मेदारी है, ये आप सोचो, तरबियत के ऊपर आप अपने आप को लागू करो, हमें भी और अपने औलाद को भी। तो ये बहुत बड़ी बात है कि मेरे और आपके लिए, मेरे और आपके लिए इस नस्ल को बचाना, इस नस्ल की हिफाजत करना, इनकी तरबियत करना हमारी जिम्मेदारी है। ये एक बात है कि दुश्मन टारगेट में बैठा है, और बाकायदा जहां जहां मुसलमान हैं कसीर तादाद में, वहां वो दाखिल होता है, या अड़ोस में पड़ोस में आ जाते हैं, एक बार दो बार मिलते हैं, दोस्ती कर लेते हैं, फिर उसके बाद अंदर आते हैं, बाकायदा इस्लाम को खत्म करने की कोशिश करते हैं। बाकायदा मुसलमान अपने इस्लाम को भी कन्वर्ट कर देता है, इस्लाम को भी छोड़ देता है। ऐसे बेशुमार वाकियात हैं, आप भी सुने भी हैं, देखे भी होंगे, कितने ऐसे बेशुमार वाकियात, बल्कि कड़पा, कड़पे के आसपास हमारे करीब करीब इलाकों में भी बहुत सारे ऐसे मुसलमान जिनको, जिनकी तकलीफ इतनी खा गई, जिनको परेशानी इतनी खा गई कि गैर जरा फिसलाया, गैर मदद करने की जरा जाल फिंचाया, तो वो इस्लाम को भूल गए, इस्लाम को छोड़ दिए। ऐसे बेशुमार वाकियात हैं। ये पहली बात थी मुझे बताने की कि ये जो मौजू लेने का मेरा मकसद। दूसरा मकसद मेरे भाई, दूसरा मकसद यही, आखिरी बात ये कि मेरे और आपकी जिंदगी का मकसद हम भूल चुके हैं ये तमाम कामों में पड़ के। ये हमारी दोस्तियां, ये हमारे अंदर का माहौल, हमारे अंदर बेतरबियती की वजह से अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें जिंदगी का जो मकसद बताया, उस मकसद को हम बहुत बहुत दूर खो दिए, छोड़ दिए हैं। अल्लाह ताला जो मकसद हमारे को दिया है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुझे और आपको मुसलमान बनाया, इस्लाम के घराने में पैदा किया, हम मुसलमान हैं तो जरा देखें क्या बाप दादा मुसलमान थे, बोले तो हमें भी मुसलमान है, यानी बोले तो आखिर अल्लाह दिया है हमारे को, सोच समझने के लिए अल्लाह हमारे को जो सलाहियतें दिया है उसकी, उसके ऊपर हम देखकर सर्च करके हम मुसलमान, जरा देखिए, यानी शूरी मुसलमान है क्या, ये मैं बोलना चाह रहा हूं। शूरी मुसलमान है तो अल्लाह का शुक्र अदा करो, शूरी मुसलमान नहीं है तो मेरे भाइयों अभी के अभी जायजा ले लो, ये कामयाब होने वाले नहीं है। शूरी मुसलमान उसको कहते हैं कि हम अपने मकसद को हमेशा जिंदा रखें, बाकी रखें, इस्लाम के ऊपर हमेशा हम साबित कदम रखें, जितनी भी चीजें रुकावटें आए हमारे इस इस्लाम से ना फेरें। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुझे और आपको ये इस्लाम अमानत के तौर पर दिया है, ये इस्लाम मुझे और आपको अल्लाह ने दिया, तो ये दीन सिर्फ तुम्हारा नहीं, ये दीन सबका है। अगर हम सबका है, सबको देना चाहते हैं, तो हम पहले इसको समझें, पहले हम इसके ऊपर जरा जम के बैठें, जरा इसके ऊपर अमल करने की कोशिश करें, थोड़ा तो सही इस्लाम को अपने दिलों में दाखिल करने की कोशिश करें, इस्लाम को जरा घुल मिल के पीने की कोशिश करें। मेरे भाइयों ये इस्लाम का मजा देखो, इस्लाम की मिठास को देखो जरा, मुसलमान कौन है, मुसलमान का जो मेनू कार्ड है कुरान, उसका कुछ हिस्सा हम पढ़ने की कोशिश करें, कुछ हिस्सा याद रखें, हम मरने से पहले पहले लोग कहें सुभान अल्लाह बड़ा अच्छा आदमी था, अमल करने के लायक, यानी लोग उसको अच्छे नाम से याद करें, जाने के बाद गया बोलकर
पूरी दुनिया उसको उससे खुलासी पाए, ऐसा ना बने मेरे भाई। एक आदमी, एक काफिर, एक नाफरमान अगर मर जाता है तो पूरी दुनिया खुलासी पाती है, सुकून पाती है पूरी दुनिया। वही एक आदमी ईमान वाला अगर है तो पूरी दुनिया उसके ऊपर अफसोस करती है। एक नेक बंदा चला गया, एक अल्लाह वाला चला गया, ये पूरी दुनिया रोती है, अफसोस करती है मेरे भाइयों। ऐसे हम अपने आप को बनाएं। ये इतनी बड़ी चीज भी है, ये इस कदर अजीम चीज भी है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन कुरान मजीद में, कुरान मजीद के अंदर मच्छर के पर की मिसाल अल्लाह देता है इस्लाम को समझाने के लिए। इस्लाम को समझाने के लिए अल्लाह मच्छर के पर की मिसाल देता है। कहीं पर अल्लाह ताला वला आदियाति ज़बहा, पूरी सूरत के अंदर आधी सूरत बल्कि 5-6 आयतें ऐसी हैं कि इसमें अल्लाह कसम खाया तो घोड़ों की कसम खाया, कसम घोड़ों की अल्लाह खाया। घोड़ों से उड़ने वाले ये धूल का जिक्र किया अल्लाह, फातर नबी नका कहकर। और अल्लाह रब्बुल आलमीन जानवर एक कुत्ता, मुकल्लिबीन तुअल्लिमूनहुन, उसे शिकार सिखाओ, इसे इल्म दो और भेजो बिस्मिल्लाह बोलकर, वो किसी परिंदे को लाए, अगर परिंदा मर भी गया तो उसको हलाल समझ के खा लो, ये जायज है, इस्लाम बोलता है। जानवर का जिक्र किया अल्लाह ताला, इस्लाम के ऊपर बात आई तो छोटी सी छोटी बात बड़ी बड़ी कीमती वाली बन जाती है मेरे भाई, कोहिनूर डायमंड बन जाती है। वही इस्लाम में नहीं है, इस्लाम से हटकर है। अल्लाह ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम से कहा, ए इब्राहिम मैंने तुम्हें इमाम बनाया। वैदिव तला इब्राहिम रब्बहु बिकलिमातिन फातम्महुन قال انی جاعلک للناس اماما। इब्राहिम अलैहिस्सलाम दुआ करते हैं, अल्लाह मुझे जैसा इमाम बनाया वैसे ही मेरी औलाद को भी बना, मेरी ज़ुर्रियत को भी बना। अल्लाह ताला ने कहा, मैं जालिमों को इमाम कभी भी नहीं बनाता। अगर कोई जुल्म करने वाले ही, यानी इस्लाम से हटकर जो भी चीज इस्लाम में नहीं बताई गई और अल्लाह रब्बुल आलमीन को छोड़कर किसी किसी को शिरक कर लिए, तागे बांध दिए फैशन के लिए, बहुत सारे अजीब अजीब माजरा बन गया लोगों का। मेरे भाइयों इसको जरा समझने की कोशिश करो, तागे गले में पाँव में अगर हैं तो निकाल को फेंको। लोग डरते, बच्चे खुद, नौजवान बच्चे खुद क्या करते हैं, गले में तागा है बोले तो फौरन छुपा लेते हैं। ये यहां छुपाने की नहीं, दिल के अंदर निकालना है इसे, जो छुपी हुई चीजें उसे निकाल के फेंकना है। रब्बे जुल जलाल खालिक है, कायनात का मालिक है अल्लाह ताला, इतने अजीम अल्लाह को छोड़कर किसी किसी को शरीक करना, ये जुल्म के अंदर आती है तमाम चीजें। ये सारी चीजें अगर जर्रा भी दिल के अंदर है, अल्लाह बोल रहा है कि उनको मैं अमन और सुकून नहीं देता, ईमान नहीं देता उनको, वो भटके भटके फिरेंगे। इन लदीना आमनू वलम यलबिसू ईमानहुम बिदुल उलाइक लहुम अमन हम मुहतदून, अल्लाह फरमाता है। यानी खुशखबरी है उन लोगों के लिए जो लोग ईमान लाए और उसमें कोई मिलावट नहीं की है, प्योर रखे ईमान को, खालिस रखे ईमान को, शिरक से मिलाए नहीं, ऐसे लोगों को हम अमन देंगे और ऐसे ही लोग हिदायत याफ्ता है। तो बहरहाल मेरे भाई, ये तमाम बातें जो मेरे और आपके लिए, नशा, हर तरह का नशा जो भी होता है उसे हम छोड़ दें अभी के अभी। लत लग गई क्रिकेट की पिच्ची कहते हैं, गेम की पिच्ची, ये जो भी चीजें हैं, ये नशे वाली चीजें इंसान को खराब कर डालती हैं। बच्चों को भी हम गेम से, जो जो ऐसे ऐसे खेलकूद हैं जो इंसान को नशे में मुब्तला कर सकती हैं, जिनकी लत लग सकती है और अल्लाह और उसके रसूल की बातों को भूल सकते हैं, नमाज का वक्त हो, अजान का वक्त हो रहा, तो ऐसे टाइम पे भी आदमी छोड़ने के लिए तैयार नहीं हो रहा, तो ये इंसान को खराब करने वाली चीजें हैं, बर्बाद करने वाली चीजें हैं। लिहाजा हम तमाम इसके ऊपर गौर करें, फोकस करें। और जो नौजवान नशे के आदि जो बन रहे हैं, ड्रग्स के या शराब के या बीड़ी सिगरेट के, तंबाकू के, जुआ नोशी के, जितने भी चीजें इंसान को खराब और बर्बाद करने वाली हैं, इस्लाम जिनसे रोकता है उससे हम रुक जाए। इसमें हमारी दुनिया की भी भलाई है, आखिरत की भी भलाई है। दुनिया में अगर थोड़ी देर के लिए बोलकर दोस्तों को खुश करने के लिए बोल रहा है, माँ बाप नाराज हो जा रहे हैं, माँ बाप की नाराजगी पूरी दुनिया की बर्बादी है तुम्हारे लिए। माँ बाप अगर नाराज है तो अल्लाह भी नाराज है, अल्लाह अगर नाराज है तो कोई कोई चीज रहमत की तुम्हें नहीं मिलने वाली। रहमत यानी आप बैठे हैं तो बैठने की तौफीक अल्लाह की रहमत से है, सुन रहे हैं आप, सुनना ये अल्लाह रब्बुल आलमीन की रहमत से हो रहा। अब जब आप अल्लाह को नाराज कर लिए, अपने दुनिया के साथी जो मेन रिश्तेदार हैं माँ बाप उनको भी नाराज कर लिए, तो रहमत अल्लाह उठा लेता है वहां से, लानत अल्लाह भेजता है। अब ये तुम्हारा सुनना, देखना, बैठना, ये नाफरमानी के अंदर ये सब लानती हो जाते हैं। जब लानती हो गए तो अंदर से उसे खाने के बजाय कैसे बढ़ाएंगे, अंदर से अंदर उसके ईमान को भी खत्म करते हैं, उसके जिस्म को भी खत्म करते हैं।
करती हैं, उसके उसके बदन को भी लागिर दुबला पतला कर देती हैं, ऐसा कमजोर हो जाता है कि छोटा बच्चा भी उसे मात दे सकता है, छोटा बच्चा भी उसके ऊपर जीत सकता है। ऐसे हम खुद कई तजुर्बे देखे, आप भी देखे। तो मेरे भाइयों, हमें चाहिए कि जो भी इसमें मुब्तला है उन्हें रोके, उन्हें समझाएं। बड़े अच्छे अच्छे लोग भी इसमें मुब्तला हो जाते हैं, बहुत अच्छे आदमी थे, बड़े नमाजी थे, मगर कभी उनको नशे की लत लग गई तो नशे में पड़ गए, कभी अल्लाह की तरफ पलट के नहीं आ गए। ऐसे बहुत सारी चीजें हैं, हम उनसे उनको समझाएं, उन्हें बताएं। और रमजान का महीना बड़ा बरकतों वाला महीना है, इस महीने के अंदर हम गनीमत जानकर ज्यादा से ज्यादा इबादतें अल्लाह की करते रहें। ना जाने किसको मालूम कि कब किसकी मौत आ जाए, कब किसका आखिरी वक्त लिखा जाए। लिहाजा हम अपने आप को हमेशा तैयार रखें रमजान में, बल्कि गैर रमजान में भी अल्लाह जब भी अल्लाह बुलाए तो खुशी के साथ हम लब्बैक कहने वाले बने। यानी मौत हमारे सामने आए तो हमारे हमारे दिल और ईमान और इस्लाम हमारा मुस्कुराता चले। या अय्युहल नफ्सुल मुतमईन्ना, कहे फरिश्ते, ऐ नफ्से मुतमईन्ना आ जा, लौट जा। तो सुभान अल्लाह, जैसे हांडी से पानी उंडेलने पे कितना आसानी से निकल जाता है पानी, वैसे ईमान का रूह भी निकल जाए आसानी के साथ अल्लाह को लब्बैक कहने के लिए चला जाए, और उसको वो नजारे अल्लाह ताला दिखाता है, तभी वो आगे बढ़ता है। तो हमें भी चाहिए कि हम ऐसे बन के रहें, हमारा वक्त बेकार ना जाए, जाया ना हो। हम जो भी मस्जिद में आते हैं, ये कीमती लम्हात होते हैं, बड़े डायमंड से भी ज्यादा वजन होते हैं, इसकी वजन को, इसकी कीमत को हम पहचानें। और हमेशा जिंदगी भर हम तय कर लें मेरे भाइयों, दिलों के अंदर आहत बांध लें कि खाली रमजान खाली जुमा नहीं, बल्कि पूरी जिंदगी जब तक अल्लाह हमारे को सांस दे रखा है, इन सांसों में सांस बाकी है, जान बाकी है, तो हम अल्लाह को खुश करने वाले बनकर रहेंगे, इंशाअल्लाह बनेंगे मेरे भाइयों। कोशिश करें कि हम नाफरमानियों से बचें और नेक कामों को अपनाते रहें हमेशा। अल्लाह से मैं दुआ करता हूं, इलाहुल आलमीन हम तमाम लोगों को कुरान और हदीस की रोशनी में जो भी बातें सुने हैं, समझने और अमल करने के अल्लाह हम सबको तौफीक अता फरमा। ऐ अल्लाह हम तमाम के गुनाहों को बख्श दे, ऐ अल्लाह हम तमाम की नेकियों को कबूलियत का शर्फ अता फरमा, हमारे रोजों को, तरावी को, नेकियों का अल्लाह कबूलियत का शर्फ अता फरमा। ऐ अल्लाह हम तमाम को वालिदैन की खिदमत करने वाला बना, हमारे वालिदैन के ऊपर रहम करम का मामला फरमा। ऐ अल्लाह उनको जन्नत नसीब फरमा, जिनके भी वालिदैन दुनिया में हैं अल्लाह तौहीदी जिंदगी उनकी उम्रों में बरकत अता फरमा, तौहीदी जिंदगी के साथ उनकी उम्रों में बरकत दे। ऐ अल्लाह जिनके भी वालिदैन दुनिया में नहीं हैं अल्लाह उनकी कब्रों को जन्नत का बागीचा बना, उनके लिए जन्नत की खिड़की खोल दे। ऐ अल्लाह हम सबको कब्र में जाने से पहले कब्र की तैयारी करने की तौफीक अता फरमा, जो भी ईमान की हालत में वफात पाते हैं अल्लाह उनकी मगफिरत अता फरमा, उनकी उनके नेकियों को कबूल फरमा। ऐ अल्लाह उनके लिए हसनात ज्यादा से ज्यादा उनके लिए उनके हक में फरमा, और जब खबर में वो गए तो अल्लाह खबर के अजाब से उन्हें महफूज फरमा। ऐ अल्लाह हम तमाम को भी मौत की सख्तियों से बचा ले, मौत के बाद की तैयारी हमें करने की तौफीक अता फरमा, हमारी परेशानियों को, दुख दर्दों को दूर फरमा, हमारी मुसीबतों को दूर फरमा। ऐ अल्लाह हमें आपस में एक दूसरे से इत्तेहाद के साथ रहने की तौफीक अता फरमा, दिलों में मोहब्बत आपस में पैदा फरमा। ऐ अल्लाह हम तमाम को एकजुट होकर एक प्लेटफॉर्म पर जमा होने की तौफीक अता फरमा। ऐ अल्लाह मरने से पहले दीन की साबित कदमी हम सबको अता फरमा, मरते वक्त अल्लाह हमारी आखिरी सांसों में हमारी जबानों पर कलमा तैयबा जारी फरमा, ईमानी जिंदगी, ईमानी मौत हमारे को अता फरमा। आमीन या रब्बुल आलमीन। वा आखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। बारकल्लाहु लना व लकुम फिल कुरआनिल मजीद, वनफअना व इय्याकुम, इन्नहु तआला जफ़ारुन।